तो कहने जो जुनू हाल या बारिशों हुई 3 महीने बराबर उन्हें फसल ही कोई नुकसान होया? कोई नुकसान है, फसल बहुत अल्लाह ताला ने बहुत देता है, बहुत है। खुम ठीक है ना? चप्पर नाल ठीक है, बड़ी मत मट्टी खुम है बड़ी डेढ़ बक्कम है डेढ़। तो अच्छा फिजान अमाद साहब आप क्यों कैमरे से भाग रहे हो? अच्छा जी इनके पास हैं जी माशाल्लाह ज़बरदस्त खूबसूरत 3 अदद 2 लेलियाँ 1 लेला और 1 बकरी। फैज़ान साहब इनको पत्थर डाल रहे हैं जी। बाकी ये खेतों के मनाजर चेक करें। अमाद साहब किधर गए कोई नज़र नहीं आ रहे। फसल ठीक हुई है? तुसो अपनी फसल कट्टी छोड़ी है या नहीं? कट्टी छोड़ी ठीक हुई है? खूब मोटी हुई है या पतली हुई है? हैं जी दरमियानी हुई है, अच्छी हुई है। मतलब जिस तरह का आ रही है घास कटाई ना लड़का रहना लेकिन मकई शुरू है अभी तो बारिश ना सीजन भी मास्टर जी तको आना लगे यार बंद तो मतलब बंद असा की ये तिंबर ना डंडा वैसे ही कोल रखना चाहिए ना ते ये जरूरत पई है ये उन्होंने देख सकते हैं आप कितनी बड़ी लगी हुई है देसी गंडोली और बहुत ज़्यादा तादाद ही लगी हुई है। ये अगर हम आगे जाएं तो जो बिल है इसको नुकसान होगा क्योंकि टूट जाएगी हमारे जाने से। ये भी है एक, ये भी बड़ी लगी हुई है। ये कुछ दिन के बाद तैयार हो जाएगी मुकम्मल खाने के काबिल। और ये देसी को पता ही नहीं है, मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ इस जगह पर आया हूँ बहुत अरसे के बाद। और इधर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान आबक कटाना आपसे मुखातब हूँ। इस वक्त मौजूद हूँ सियोर खोई रेटा आज़ाद कश्मीर। आज आपको देसी व्लॉग दिखाऊंगा और देसी व्लॉग में आपको सबसे पहले देसी गंडोली दिखाऊंगा और इसकी बेल जो लगी हुई है वो दिखाऊंगा। उसके बाद सब्जियां भी और उसके बाद खेत में चलेंगे और उसके बाद बाहर भी चलेंगे सड़क पर शॉप पर। ये सारा व्लॉग आज देसी होगा और मज़ीद आज सबसे पहले आपको गंडोली दिखाते हैं जी नाज़रीन। ये आप देख सकते हैं सब्जियां लगी हुई हैं और देसी गंडोली की बेल है, ये चेक करें आप। और ये गंडोली है, देख सकते हैं आप कितनी बड़ी लगी हुई है देसी गंडोली। और बहुत ज़्यादा तादाद लगी हुई हैं। ये अगर हम आगे जाएं तो जो बिल है इसको नुकसान होगा क्योंकि इस टूट जाएगी हमारे जाने से। ये भी है एक और इसको पीछे करो जी। और ये भी देखे बड़ी बड़ी गंडोली लगी हुई है। वहाँ पर भी 2 लगी और इधर ऊपर भी है, काफ़ी ज़्यादा है। छोटे बच्चे बता रहे हैं और अगर मैं यहाँ से ऊपर गया हूँ तो इसको नुकसान होगा। और इसमें बहुत ज़्यादा गंडोली लगी हुई है। ये मनाजर सियोर खोई रेटा आज़ाद कश्मीर से आपको दिखा रहा हूँ। ये मेरा विलेज है सियोर खोई रेटा। और इस तरफ आएँ तो आगे भी बैल मौजूद है लेकिन यहाँ से क्रॉस करेंगे तो ये टूट जाएगी और इसको नुकसान होगा। ये भी छोटी जी गंडोली लगी हुई है और हर तरफ गंडोली लगी हुई है। उससे आगे भी सब्जियां मौजूद हैं लेकिन यहाँ से आगे जाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि ये इसको नुकसान होगा। ये चेक करें, मज़ीद आपको दिखाते हैं देसी कुकर और कुकड़ियाँ। इधर भी लगी हुई है, ये भी चेक करें देसी गंडोली, ये भी बड़ी लगी हुई है। ये कुछ दिन के बाद तैयार हो जाएगी मुकम्मल खाने के काबिल। और ये देसी कुकर और कुकड़ियाँ चेक करें। मज़ीद आपको बाहर खेत के मनाजर भी दिखाऊंगा जी नाज़रीन। ये आप देख सकते हैं हमारे कबूतर बहुत ज़्यादा तादाद में है। मुझे तो पता ही नहीं है, मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ इस जगह पर आया हूँ बहुत अरसे के बाद। और जब यहाँ से गुजर रहा था तो मैंने सोचा आपको बाहर खेत के मनाजर दिखाऊं ताकि आपको भी इसके मनाजर दिखाऊं। ये चेक करें कितने कबूतर ज़्यादा तादाद में हैं, माशाल्लाह खूबसूरत भी हैं।
कितने आराम से बैठे हुए ये चेक करें। और मैं इस तरफ फर्स्ट टाइम आया हूँ, मुझे नहीं पता था कि इतने ज़्यादा कबूतर हैं। ये चेक करें, कुछ इस तरफ ही बैठे हुए, और इधर भी हैं। ये चेक करें, माशाल्लाह खूबसूरत कबूतर। ये इनकी जगह है बैठने की। ये देखें कितने आराम से बैठा हुआ है। और इधर ऊपर भी है माशाल्लाह, आप देख सकते हैं देसी सब्ज़ी फलियां बहुत ज़्यादा लगी हुई हैं। इस तरफ भी ये देखें, इस तरफ तोरी की बिल है, और आगे तो जाना मुश्किल है, बहुत ज़्यादा है। ये भिंडी लगी हुई है। जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं खेतों के मनाज़र, और मज़ीद हम आगे चलते हैं और आपको खेतों के मनाज़र दिखाएंगे। बहुत से जो ज़िम्मेदार हैं उन्होंने अपनी मकई काट दी है, और कुछ काट रहे हैं और कुछ काटने वाले हैं। ये चेक करें, अल्लाह जी का तो चोटी देखें आप, और इस तरफ मंझ। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। तो क्या हाल है सर? अल्लाह का शुक्र हो से ठीक है। दुआ दा को मकई की कट्टी जोड़ी है, केशी कर छुड़िया सरकार का बस मगर लगे सामने छिल्ली जोड़ी है, चिल्ली छुड़िया। छिल्ली भी जोड़ी है, तो मकई तुम कट्टी जोड़ी है। हां तो जरा घास है घाह, घास सब कोई नहीं सी, थोड़ा ऐसी बारिश वो कर छुड़िया। तो क्या नो जो जुनू हालिया बारिशें हुई 3 महीने बराबर, उन्हें फसल ही कोई नुकसान होया? कोई नुकसान है, फसल बहुत अल्लाह ताला ने बहुत देता है, बहुत है। खुम ठीक है ना? गप्पर नाल ठीक है, बड़ी मग मट्टी खुम है। बड़ी डेट बक्को मैं डेट तो जेरे गड्ढा जिसियां ने मक्ष टुट्टी तो नहीं भज्जी तो नहीं ना? ना जुनू मग बिल्कुल खड़ी रही है, कोई बारिश बहुत हुई है बारिश। अच्छा, मग तक मतलब जितनी ज़्यादा बारिशें हुई उसने किसाना की जेरे जिम्मेदार लोग आसा उनकी नुकसान नहीं होया? नहीं, सारे इलाके नुकसान को नहीं आया। सारे इलाके नुकसान नहीं होया। बिल्कुल अल्लाह का बड़ा शुक्र है, इतनी मग है पर उन्होंने धुनी तो नहीं है माशाल्लाह ज़बरदस्त हुई है ना। हाँ, तो लेकिन बारिशें बहुत हुई उसका डर आया सी कि खाली मक उसी खूह बिचू नहीं हो लगी। नहीं होने लगी। तो मंझ मिलनी है ना? मैं सुना रहा हूँ अरे सुना रहे 6वां महीना लगे हाँ। बेचने तो नहीं बेचना, मैं 6.5 लाख की दिन 10 लाख देता हूँ जाना मैं। माशाल्लाह जी, ये जिम्मेदार नहीं खुशियात होनी है। मंझ बड़िया शौक ला रखने असा ना, जरा खिता कश्मीर है ना, इसी मंझ अस बड़े शौक ला रखने। छोटी है वो, अच्छा झोटी है। कदी नहीं हुई होगी। तो क्या ला इंग्लैंडी है ना? इंग्लैंड ठीक ठाक जोर तो दुबई वाले सेट ना? वो सेट इंग्लैंडी ठीक ना, दुबई वाले भी। अल्लाह ला तो ये झोटी छोटी है। अच्छा, ये क्रॉस हुई है या नहीं? क्रॉस हुई है नहीं? नहीं क्रॉस ये रखनी है भी? हाँ रखनी है जी, मैं सांगा रखी है। तो बहुत शुक्रिया जी, तुम काम करो, तुम की टाइम वेस्ट किया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। तो बाकी देखें जी, फिजान अमाद साहब आप क्यों कैमरे से भाग रहे हो? अच्छा जी, इनके पास हैं ये लेला लेली सर जी, ये लेला लेली 2 ले लिए, 1 लेला। अच्छा जी, चौधरी फिजान साहब के पास 2 लेले और 1 लेली। 2 ले लिए, 1 लेला। अच्छा, दो ले लिया, लेलियाँ 1 लेला। लेला। क्या करें जी, माशाल्लाह खूबसूरत वाइट करी जो ले लिया लेला ले ली ले ली है। जी, ये जोड़ा है, तो ये जोड़ा जो ये जोड़ा है, 1 ले ली, 1 लेला। 1 लेली और लेला ये ले ली, तो ये बकरी है। ये बकरी है। अच्छा, ये बेचते हैं आप? नहीं, नहीं, अच्छा शौक के लिए रखी ये है। शौक से रखी हुई है। ज़बरदस्त जी, माशाल्लाह ज़बरदस्त खूबसूरत 3 अदद, 2 लेलियाँ 1 लेला और 1 बकरी। फैज़ान साहब इनको पत्थर डाल रहे हैं जी। बाकी ये खेतों के मनाजर चेक करें। अमाद साहब किधर गए, कोई नज़र नहीं आ रहे। क्या हाल है? ठीक ठाक जी। तो दसो अल्लाह जुनू हालिया बारिशों की वजह तो मकई की फसल को नुकसान होया सी या नहीं? नहीं, सब कोई नुकसान हुआ माशाल्लाह। फसल ठीक हुई है? सोने फसल माशा तुसो अपनी फसल कट्टी छोड़ी है या नहीं? फसल कट्टी हुई है, फसल कट्टी छोड़ी ठीक हुई है? सोने खूब मोटी हुई है या पतली हुई है? दरमियानी मार, हैं जी, दरमियानी मार। दरमियानी हुई है, अच्छी हुई है। सोनी बस माशाल्लाह। जिस तरह की बारिशों ने तबाही हुई है इस तरीके ने फसल सारे बची हुई है। माशा से फसल सोने
अच्छा मकई दी फसल तकरीबन ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਸ਼ੋਰਨ ਤੇ ਕਟਾਈ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਈ मुकम्मल ਹੈ हुई है ਹੁਣ ਛਿਲਨੇ पे ਲੋਕ छिलने का कार रही है ਤਾਂ ਘਰ ਰਹੀ ਆ घास कटाई ना लड़का रहना लेकिन मकई शुरू अभी मठा मठा शुरू है अभी कोई शुरू तो बारिशों का सीजन भी मास्टर जी तक आना लगे आ अल्लाह रखम होता बनी चाहिए लाना लोग सामने पे तो जिम्मेदारों की भी ज़रा इधर लगे हुए हैं पके हुए हैं कि अपना फसल महफूज करा बारिश से पहले और सब खैर पे रहना ज़बरदस्त जी माशाल्लाह चक्कियां ने ले लिया तो ले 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 समझ माशा ज़बरदस्त फैजान साहब रखियां तो वाजिद साहब तुसा क्या हाल है अल्लाह ना कर दांद कुत्ते आज तुसा ना दांत तो बदे पर कोने जा रहे वो अग्गे जब बधिया उठा ऑस्ट्रेलियन इकबाल होना ज़बरदस्त होई है और सब खैर में दांद कुत्ता खन्ना तू उनमें जैसे ने सही ये इत्थे साइयों ने जैसी या खरी जैसी ये तो कार उठसे ना कार कद्दू कितनी तारीख है नाजरीन दसो मैं बाइक 10 की जी साईं खालिक साहब ने मजवार उर्स मुबारक भी है वाजिद साहब दांद भी रखिया माशाल्लाह उसने खिदमत करी रहे हैं और 10 की वो जासी उठा है उर्स पर ढोलना बाजियां पर वो भी मनाजर तुसें दसा जी बहुत शुक्रिया जी फैजान साहब तुसा वाजिद साहब तुसा ते चौधरी माद साहब अस्सलाम वालेकुम वो फैजान साहब तिम्बर ने क्या करने पे तिम्बर कोला सर टिम्बर नहीं होना क्या जरूरत से पता नथी तारीख जबरदस्त बंद मतलब बंद बंद तो मतलब बंद सितंबर की बहुत बड़ी एक्शन कमेटी ने हड़ताल है ये हाल है उस तक तिम्बर ना डंडा ये सारी सकाफत ही है जी असा पहाड़ी लोग हाँ असा की ये तिम्बर ना डंडा वैसे ही कोल रखना चाहिए ये हाल है ते ये जरूरत पई है ये असा की करासी बंद तो मतलब बंद चेक करो तिम्बर ना डंडा जरा पूरी दुनिया च मशहूर तिम्बर होया। डंडा बनवाना मोटा था जबरदस्त 2 और बनो बस बनो जी डंडे 29 सितंबर तक तिम्बर ने डंडे बनाने आप देख सकते हैं बाहर सड़क के मनाजर और ये जो मनाजर आपको दिखा रहा हूँ ये बाहर के हैं लग जाएगी मनाजर भी चेक करें आप तो मज़ीद ये हमें इजाज़त इंशाअल्लाह मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो नई जगह पर।